सो हेलो गाइस, वेलकम बैक माय न्यू ब्लॉग। तो हम लोग जाएंगे आज खेत पे, जहाँ पे भूसा रखा हुआ है। तो गेहूँ घर पे ले आए हैं और भूसा लाने के लिए जा रहे हैं। तो उसके लिए हम लोग भूसा भर के फिर घर लेके आएंगे। फिर हम लोग उधर जाके माछ मारेंगे और हुंडा भी लगा दिए हैं उधर। जब तक पानी उधर खाली होगा तो हम लोग भूसा भर के घर लाएंगे, फिर जाएंगे मछली मारने के लिए। तो चलेंगे। तो जाने का रास्ता ये है, इधर से हम लोग जाएंगे, इधर से। और मेरा बट्टू का दिल है दरिया और इसका गर्लफ्रेंड है करिया। तो सो हम चलते हैं और वहाँ पे मेरे भाई लोग हैं, वहाँ पे हुंडा लगाएंगे। तो इसमें हुंडा लगा दिया गया है। अब इसको पानी खाली होने में कम से कम 1 घंटा लगेगा। तो हम लोग अभी जाएंगे उधर, भूसा उसमें भरेंगे। उसके भरने के बाद हम लोग इधर आएंगे मछली मारने के लिए। सो फाइनली गाइस, हम लोग जा रहे हैं अभी भूसा कसने के लिए। ये लोग भूसा कस रहे हैं, हम भी जाते थोड़ा हेल्प कर देते हैं भाई को। तो आ रहे हैं। ये बट्टू बड़ा सा पकड़ लिया है। इतना बड़ा माछ पकड़ लिया है, जो आप देख सकते हैं। बहुत बड़ा है, इतना सोचो तो इतना बड़ा पूरा। आप लोग को दिखलाता हूँ एक मस्त सा चीज। इतना गंदा क्यों हुआ मैं, ये देखो ये कितना है, काउंटिंग भी नहीं किया जा रहा है। और इतना लोग अभी उधर मार रहा है। मेरा तो हो गया, एक सिंगी बिना बस काम तमाम। और इधर बाकी है मारने का, इधर मार रहा है। जिसको आप लोग अंग्रेजी में फिश बोलते हैं, उसको अभी पकड़ रहा है और उसके बाद ले जाएंगे घर पे, बना सुना के सब खाएगा। और ये सब इधर ही है। चंदन भी पूरा गंदा हो गया। हम ले लिए कोदाली और इसको दे दिया पतिया और इसको दे दिया साइकिल, उस पर मछली है। अभी चलेंगे, तो चल रहे हैं। तो गाइस फाइनली सबका हो गया, इतना सा हिस्सा हो गया है। तो चलिए वीडियो क्लास करते। बाय। चंदन गया अपना अंगना, मैं इधर हूँ। बाय।